हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे एक गिलहरी ने कैसे दिया था राम सेतु बनवाने में अपना योगदान तो चलिए दोस्तों जानते हैं हमारे इस वीडियो में मतासीता का हरन होने के बाद भगवान राम को लंका तक पहुँचने के लिए उनकी वानर सेना जंगल को लंका से जोडने के लिए समुद्र के उपर पुल बनाने के काम में लग जाती है पुल बनाने के लिए पत्थर पर भगवान सिरी राम का नाम लिखकर पूरी सेना समुद्र में पत्थर डालती है भगवान राम का नाम लिखे जाने की वजह से पत्थर समुद्र में डूबने की बजाय तैरने लगते हैं यह सब देखकर सभी वानर काफी खुस होते हैं और तेजी से पुल बनाने के लिए पत्थर समुद्र में डालने लगते हैं भगवन राम पुल बनाने के लिए अपनी सेना के उत्साहज, समर्पण और जुनून को देखकर काफी खुस होते हैं उस वक्त वहाँ एक गिलहरी भी थी जो मुहू से कंकर उठा कर नदी में डाल रही थी उससे ऐसा बारबार करते हुए एक वानर देख रहा था कुछ देरवाद बानर गिलहरी को देखकर मजाग बनाता है वानर कहता है एक गिलहरी तुम इतनी छोटी सी हो समुद्र से दूर रहो कहीं ऐसा नहो कि तुम इनी पत्थरों के नीचे दब जाओ यह सुनकर दूसरे वानर भी गिलहरी का मजाग बनाने लगते हैं गिलहरी यह सब सुनकर बहुत दुखी हो जाती है भगवान राम भी दूर से यह सब होता देखते हैं गिलहरी की नजर जैसी भगवान राम पर पड़ती है वो रोतो रोते भगवान के समीप पहुच जाती है परेसान गिलहरी सिरी राम से सभी वानरों की सिकायत करती है तब भगवान राम खड़े होते हैं और वानर सेना को दिखाते हैं गिलहरी ने जिन कंकणों वे छोटे पत्थरों को फेका था वो कैसे बड़े पत्थरों को एक दूसरे से जोड़ने का काम कर रहे हैं भगवान राम कहते हैं, अगर गिलहरी इन कंकणों को नहीं डालती तो तुम्हारे द्वारा फेंके गए सारे पत्थर इधर उधर बिखरते रहते। यह गिलहरी के द्वारा फेंके गए पत्थर ही हैं, जो उन्हें आपस में जोड़े हुए हैं। पुल बनाने के लिए गिल गिलहरी के कार्यक की सरहना करते हुए सिरी राम उसकी पीट पर बड़े प्यार से हाथ फेरने लगते हैं भगवान के हाथ फेरते ही गिलहरी के छोटे से सरीर पर उनकी उंलियों के निसान बन जाते हैं तब से ही माना जाता है कि गिलहरी के सरीर पर मौझूद सफेद धारिया कुछ और नहीं बलकि भगवन राम की उन्लियों के निसान के रूप में मौजूद उनका आसिरवाद है तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही ऐसी ही और रोचक वीडियो देखने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और सेयर करना न भूलें हमारा ये चैनल